ऑक्सीजन सैचुरेशन कम हो रही है और ये व्यायाम वगैरह सब वो कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ कुछ ऐसी रेमेडी अगर वो खाएं या पिए जिससे और ज्यादा उनको एनहांस मिले, एक तरह से विश्वास भी होता है ना कि भैया हम ये रेमेडी खा रहे हैं हम ठीक हो जाएंगे। तो ऐसा कौन सी रेमेडीज आप लोगों को रेकमेंड करेंगे जिसको पीने से उनको उनका ऑक्सीजन जो है वो ज्यादा अच्छा हो जाएगा? और एक्सरसाइजेस तो खैर है ही, कोबरा पोज है, प्रोन पोजिशंस हैं और बहुत सारे लोगों ने उसका फायदा भी उठाया है। भैया अपनी माइक अनम्यूट करिए, माइक माइक। हाँ जी दीदी, आवाज आ रही है? हाँ जी, आवाज आ रही है? आ रही आ रही है। अगर औषधियों की बात करें कि घर की चीजों में ऐसी कौन सी औषधि है जो आपके ऑक्सीजन लेवल को बढ़ा सकता है और फेफड़े के इन्फेक्शन को खत्म कर सकता है। फेफड़े ही नहीं, उन औषधियों में ऐसी ऐसी ताकतें हैं कि बहुत सारी चीजें कर सकता है, तो आप नोट कर सकते हैं। और उसके लिए है 2 चुटकी, मतलब मैं बहुत ही अल्प मात्रा का बता रहा हूँ, जो मैं पिछले 1 साल नहीं, पिछले 5 साल से सांस रोगों में इस्तेमाल कर चुका हूँ और उनके बहुत अच्छे अनुभव आए हैं। जो अस्थमा पेशेंट भी है, दमा पेशेंट है, जो दिन में इनहेलर वगैरह लेते रहते थे, उनके इनहेलर छूट चुके हैं पूरी तरह से। और निमोनिया का केस होता है जो भी है, तो सबसे पहले हम चलते हैं कि जिनको भी ऑक्सीजन लेने, सांस लेने में तकलीफ होती है, उसका अल्टीमेट होता है कि कहीं ना कहीं आपके फेफड़े में कफ जम गया है। तो सिंपल सा है कि कफ जमा हुआ है तो कफनाशक औषधियों का ही सेवन करना पड़ेगा। अब देखना है कि अगर हम जिस कफनाशक औषधि का सेवन कर रहे हैं वो आपका पित्त वर्धक है, वात नाशक है या वात वर्धक है। अगर किसी का मतलब इस तरीके से देखना होता है, तो मैं इन सब चीजों को, ये तो व्यक्तिगत तौर पे जब बात होती है इलाज के तौर पे, लेकिन जब सार्वजनिक बात हो रही है तो मैं उसमें बता दे रहा हूँ कि 3-4 तुलसी के पत्ते ले लें, 1 काली मिर्च, 1 लौंग, 1 लहसुन, जो जैन समाज के हैं, जो लहसुन नहीं ले सकते नहीं ले, 2 चुटकी सौंठ, और घर के जितने भी गरम मसाले आप जानते हैं, जितने भी गरम मसाले आपको मालूम है कि दालचीनी है, सौंठ है, काली मिर्च है, अजवाइन है, जायफल है, कायफल है, जो भी आपके घर में औषधियां पड़ी है, सबकी अल्प मात्रा 2-2 चुटकी लेनी है। इसको अगर पीने की अवस्था में है तो इसको कूट पीसकर 1 गिलास पानी में डालकर 8वां हिस्सा या चौथाई रहने तक उबाले। मुनक्का, फिर मैं कह रहा हूँ यहाँ पे मुनक्का और किशमिश और गुड़ जरूर मिलाना है स्वाद के अनुसार, क्योंकि एक बार पीने से नष्ट नहीं होने वाला, इसको पूरे दिन पीना पड़ेगा, कुछ दिनों तक भी पीना पड़ेगा। तो अगर स्वादिष्ट नहीं बना या तो इंसान नहीं करेगा, फिर कहेगा मेरे को जी दवाई दे दो, इंजेक्शन दे दो, ऐसी चीजें। इसको स्वादिष्ट बनाने के पर्पज से भी इसमें गुड़ मिलाया जाता है। जो डायबिटिक पेशेंट है वो गुड़ ना मिलाए। मेथी दाना, अर्जुन की छाल, जो भी बात नाशक और कफ नाशक है, उस चीजों को मिला के पानी में डाल के उबाल के चाय की तरह सिप सिप करके पिए। अगर नहीं तो उसकी चटनी बनाए, आराम से खूब बढ़िया से मर्दन करके चटनी बनाए, शहद मिलाए और उसको चाटते रहें। उसको चाटने को दें। उससे क्या है कि कफ का भी नाश होगा, वात का भी नाश होगा और एनर्जी भी पैदा करेगा। और यही सबसे सरल और सुरक्षित औषधि है। एक नहीं, सैकड़ों भाइयों ने पिछले साल भी और इस साल भी, पिछले साल की बात है कि 60 के ऑक्सीजन लेवल पे जयपुर की एक बहन ने अपनी सासू माँ को सेवा करके, मालिश करके और इन चटनियों का और घर का काढ़ा दे के, और कुछ अगले दिन, पहली रात तो कुछ मिला नहीं, तो पहली रात तो हमने इसी तरीके से गुजारा कि 60 के ऑक्सीजन लेवल पे कैसे घर में रखा, और अगले दिन वो 85 पे आ गया, लेकिन शारीरिक कमजोरी और डर के दहशत की वजह से फिर उनको होम्योपैथ की मेडिसिन भी मैंने, जो मुझे व्यक्तिगत डॉक्टरों के, जो हमारे डॉक्टर है डॉक्टर वेद प्रकाश जी, जो मुझे सिखाते रहते हैं, उनकी वजह से जो मैं सीखा, और भाई राजीव दीक्षित जी की वजह से होम्योपैथ सीखने की एक अलग सी चाह बढ़ी। तो उस तरीके से मैंने उनको होम्योपैथ की दवाइयां भी बताई। उसी तरीके से पिछली बार आपने भी देखा होगा दीदी, आप जानती हो प्रियंका दीदी को, जिन्होंने अपने पिताजी को कोविड के कौन से के मतलब माफ करें, मतलब किस तरीके से उन्होंने अपने पिताजी को बचा लिया, सिर्फ घर में आयुर्वेदिक औषधियों से, योग प्राणायाम से, मालिश से, मतलब सिकाई से और घरेलू काढ़े से और होम्योपैथ की दवाइयों से। इस पिछले साल ही एक ऐसा बच्चा जो 25 साल का था, मानसिक रूप से ग्रोथ नहीं है, मतलब मेंटली उसकी ग्रोथ नहीं है, शारीरिक ग्रोथ है, उसको भी यही परिस्थिति आई थी, फोन आया था, उसके साथ भी हुई है। उनके माँ बाप ने बिना डरे, मालिश बहुत जरूरी है,
क्योंकि जितना ज्यादा मालिश करेंगे तो उतना ज्यादा कफ छटेगा, गर्मी पैदा होगी। एक इंसान है अंदर गर्मी पैदा करने के लिए औषधियां खा सकता है, एक है कि मालिश करके भी गर्मी दी जा सकती है। तो हर तरफ से गर्मी देनी चाहिए शरीर के अंदर, ताकि उसका कफ का नाश हो। कफ कफ ही जम जाता है और कुछ नहीं। और गलती क्या होती है, कई लोग यहाँ मालिश करते हैं लेकिन फेफड़े का जो ये हिस्सा है पीछे वाला, हाँ दिखाई नहीं, हाँ दिख रहा मतलब पसलियों का पिछला हिस्सा, इसकी भी मालिश और सिकाई, और सिकाई किस चीज से करें और मालिश किस चीज से करें, उसके लिए सबसे अच्छा है घर में सरसों का तेल है या तिल का तेल है, उस तेल में लहसुन डाल दें। फिर कह रहा हूँ गरम मसाले घर के जितने हैं सारे डाल के पका लीजिए, उस तेल को हल्का गुनगुना कर दीजिए, लगा के मालिश कीजिए। उसके बाद अजवाइन, नमक या रेत, गाँव में चलता है रेत, नमक, अजवाइन या रेत, इसकी पोटली बनाएं और उस पोटली को गर्म करें और सिकाई करें, उससे कफ का नाश होगा। बहुत सारे ऐसे हैं जो काढ़ा पी नहीं सकते, अंदर जा ही नहीं रहा, गले में इतना कफ जमा पड़ा है कि वो काढ़ा भी नहीं पी सकते, तो उसको कैसे कम करें? फिर उनके लिए तो मालिश ही सबसे अच्छा है, मालिश। और फिर उनके लिए आता है होम्योपैथ की मेडिसिन, क्योंकि होम्योपैथिक ऐसी मेडिसिन है जो जीभ के दो, जैसे ये दवा है, मान लिया होम्योपैथ की दवा है भाई, कोई काढ़ा तो है नहीं, हो गया खत्म, कुछ नहीं है, दो बूंद ही है, गलती से कौन सा पी लिया, मतलब ऐसा नहीं, गलती नुकसान तो खैर नहीं है, लेकिन मुझे मैं देख तो लूं कौन सा पिया। एपिस मेल जो मधुमक्खी से मिलती है, मधुमक्खियों से एपिस मेल है, ठीक है। ये इस टाइम पे जो आजकल सोशल मीडिया में चल रहा है ना कि एस्पिडर्मा ऑक्सीजन को कम करती है, मैंने इसका प्रयोग किया, पिछले साल से हम कर रहे हैं, और उससे पहले भी मैं व्यक्तिगत जीवन में लोगों को बताता हूँ, तो बहुत अच्छे रिजल्ट है। लेकिन अगर वो नहीं मिल रहा हो तो उस जगह पे होम्योपैथ की एपिस मेल, एकोनाइट और डेजिटेलिस नाम की मेडिसिन आती है, तीनों की कंपोजिशन बना के देनी चाहिए। लेकिन मैं इस चैनल के थ्रू मैं ये नहीं कहूंगा कि आप अपने व्यक्तिगत डॉक्टर की सलाह जरूर लें, अगर आपको लेना भी हो तो आप व्यक्तिगत डॉक्टर की सलाह लें। सोशल मीडिया पे ऐसी चीजों का, दवाओं का मतलब उपयोग ना करें बिना डॉक्टर से पूछे, क्योंकि हो सकता है कि आप लो बीपी की समस्याओं से ग्रसित हो और आपने एस्पिडोर्मा लिया तो उसका दुष्प्रभाव शायद दिखने को मिले। ऐसे होम्योपैथ की दवाइयों का कोई ज्यादा दुष्प्रभाव नहीं होता, लेकिन फिर भी मैं विनती करना चाहता हूँ, एक ज्ञान के तौर पे बात करना चाहता हूँ कि सोशल मीडिया पे दिखने वाली चीजों का इस्तेमाल करने से पहले अपने नजदीकी चिकित्सक की राय सलाह जरूर ले लें। जी, ये चीज मैं भी कहना चाहूंगी सभी दर्शकों से, आज जो लोग देख रहे हैं उन लोगों को भी, और जो लोग बाद में देखेंगे इस वीडियो को उनको भी, कि जो भी सोशल मीडिया पर चीजें बताई जाती हैं, आप लोग को एक बार करने से पहले अपने चिकित्सक से, अगर आप बीमार हैं, आपको कुछ और बीमारियां हैं जिसकी आप दवाइयां खा रहे हैं, तो प्लीज आप अपने चिकित्सक से एक बार सलाह मशवरा जरूर ले लीजिए, ताकि आप किसी मुसीबत में ना पड़े। तो ये चीज बहुत जरूरी है। अगर आप स्वस्थ हैं और आपको सिर्फ वही प्रॉब्लम है जिसकी हम बात कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको एग्जैक्टली वैसे फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कुछ और प्रॉब्लम्स है, पीछे मेडिकल हिस्ट्री है आपकी, आप दवाइयों पे चल रहे हैं, तो प्लीज मैं यही कहूंगी कि आप प्लीज और प्लीज एक बार अपने चिकित्सक से बात जरूर कीजिए। तो गोविंद भाई जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो गोविंद भाई जी, बहुत लोगों ने भी कहा है कि ऑक्सीजन सैचुरेशन काफी अच्छी तरह से बढ़ी है लोगों की प्रोन पोजीशन में करने से, 44 से 97 तक हो गया। तो ये बहुत अच्छी बात है कि 44 से 97 तक हो गया। हम लोग तो ये कहेंगे कि भाई अगर आपको सांस लेने की थोड़ी भी दिक्कत हो रही है तो प्रोन पोजीशन में ला करके पहले अपने आप को प्रोन पे ला करके पहले आप करिए, पूरा जितना मतलब एड़ी से चोटी का जोर लगा लीजिए, घर में जितनी चीजें आप कर सकते हैं वो सब कुछ करिए। बहुत सारे लोग पूरे भारत में, बहुत सारे ऐसे स्पेशलिस्ट हैं, ऐसे लोग हैं जो इस वक्त लोगों की मदद कर रहे हैं भैया, बहुत सारे लोग हैं, सब लोग मदद कर रहे हैं। तो आप उन लोगों की शरण में जाइए, गोविंद भाई से मिलिए, महेश जी हैं, और भी पता नहीं कितने लोग हैं, बहुत लोगों को तो मैं जानती भी नहीं हूँ, जिनको मैं जानती हूँ उनको मैं अपने चैनल पे लेके आती हूँ। तो उन लोगों से मदद लीजिए और उस स्थिति तक ना पहुंचिए जिस स्थिति में आपको अस्पताल जाना पड़े। हमारा मकसद ये है कि आप अस्पताल तक ना जाएं, घर पर रहकर ही अपने आप को ठीक कर लें, बस इतना ही है हमारा मकसद। तो भैया आज का लाइव मुझे लगता है हमने, दीदी मैं एक बात बोलना चाहूंगा। बिल्कुल, मैं एक बात बताना चाहूंगा कि
अगर हम डरना नहीं बंद करेंगे, मान लिया कि आप फीवर हो गया, सर्दी खांसी जुकाम हो गया, क्योंकि कई बार के ऐसे आते हैं केस, तो जी 14 दिन के लिए 17 दिन के लिए आइसोलेट हो जाओ। आप आइसोलेट हो रहे हो 14 दिन के लिए, एक बार हो रहे हो, अगले महीने फिर होगा, फिर होगा, अगले महीने फिर होगा, फिर होगा, तो ये कब तक चलता रहेगा डर का? आप मतलब समझने की कोशिश कीजिए कि हम शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, आर्थिक रूप से कहाँ पहुंच रहे हैं। कल मेरी एक बड़े अच्छे मित्र हैं, जानकार हैं, जिनसे बात हुई, उन्होंने पिछले साल के लॉकडाउन में 3.5 करोड़ रुपए का व्यक्तिगत नुकसान झेला है। व्यक्तिगत नुकसान झेला है 3.5 करोड़ का। बहुत और अच्छा उनकी किया। फैक्ट्री का जो किराया है वो लगभग 15 लाख रुपए महीना है, सिर्फ किराया। तो आप सोचिए कि अगर उस आदमी को आज कुछ हो जाता है तो उसका जिम्मेवार कौन होगा? उसका जिम्मेवार है डर, उसका जिम्मेवार है वो हमारी व्यवस्थाएं, वो प्रोटोकॉल जो किसी को समृद्ध बनने से रोक रही है। जी मैं मतलब अगर मेरे ये शब्द गलत लगे, मैं कहता हूँ हिम्मत करो, एक दूसरे का साथ दो, हिम्मत, एक दूसरे का हिम्मत बढ़ाओ। बहुत जरूरी है हिम्मत बढ़ाने की, इस वक्त जरूरत है साथ देने की। अगर आपको किसी एक चीज से फायदा होता है ना, 10 लोगों को बताओ, क्योंकि जरूरत है। अपनी आवाज दो, जिस तरीके से आज हम डर की आवाज सुन रहे हैं, ऐसी आवाजें गूंजनी चाहिए कि मैं घर में रह के मेरी सांस ठीक हो गई, मेरे घर में रह के मेरी खांसी ठीक हो गई, ऐसी आवाज गूंजनी चाहिए। कई बार मेरे से पूछा करते, भैया आपकी इच्छा क्या होती है? मैंने कहा भैया मेरी एक ही इच्छा हो कि अगर मैं बस में बैठा हूँ और मेरे बगल वाले को सर में दर्द हो रहा हो, तो उसके बगल वाला ये बताए कि भाई ऐसा है, घर जाके ना सोंठ उबाल के पी लेना, काला नमक और गुड़ मिला के। ये ना बोले कि जाके डॉक्टर की दवाई ये डिस्प्रिन ले ले और ये कॉमिफ्लेम ले। मैं चाहता हूँ कि वो ऐसा देश बने, वो ऐसा समय बने कि हर आदमी नेचुरल मेडिसिन की बात करे। जी, ऐसा पुराने जमाने में था। दादी लोग घर में यही करती थी, अपने किचन में जब लड़कियों की शादी होती थी तो उस टाइम 1-1.5 महीने लड़कियों को पूरा सिखाया जाता था रसोई में कैसे खाना बनाना है, कि अगर कुछ किसी की तबीयत खराब हो जाए तो घर के घरेलू नुस्खे कैसे यूज करने हैं, ये सारी चीजें पहले सिखाई जाती थी। आज नहीं है हमारी दादी और दादा लोग, इसलिए हम लोगों को सामने आना पड़ रहा है, हमारे जो स्पेशलिस्ट लोग हैं उन्हें सामने आना पड़ रहा है और बताना पड़ रहा है। तो अच्छा, एक चीज और लोगों ने मुझसे ये पूछा है कि क्या हम आपकी वीडियोस अपने चैनल पे अपलोड कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं। हमारी तरफ से किसी को कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। मैं पूरी छूट दे रही हूँ। मैं तो चाहती हूँ कि आप लोग हमारे वीडियोस को अपलोड करिए, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। आप लोगों के भी जिनके चैनल्स हैं वो लोग प्लीज इसको अपलोड करिए, हमको कोई दिक्कत नहीं है। मेरी जो मर्जी वीडियो आपको उठा के आपको डालनी है अपने चैनल पे डालो, धड़ल्ले से डालो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं कभी किसी को कॉपीराइट नहीं दूंगी, तो ये मेरा वादा है सबसे। तो गोविंद भाई, आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने